हेलो प्यारे दोस्तों। आज मैं आपके लिए एक बहुत ही प्यारी और मजेदार कहानी लेकर आई हूँ। ये कहानी है एक खरगोश और एक गौरैया की। चलिए देखते हैं कि इनकी दोस्ती की कहानी में क्या-क्या होता है। अच्छा, एक बात सोचो तो जरा, क्या ऐसा हो सकता है कि एक तेज भागने वाला खरगोश और एक नन्ही सी प्यारी चिड़िया पक्के वाले दोस्त बन जाएं? बड़ा मजेदार सवाल है ना? चलो, इसका जवाब कहानी में ही ढूंढते हैं। तो कहानी शुरू होती है एक बहुत ही सुंदर हरे भरे जंगल से। जरा सोचिए, चारों तरफ ऊंचे ऊंचे पेड़, रंग बिरंगे फूल, और इसी प्यारे से जंगल में रहते थे हमारी कहानी के दो खास किरदार। तो सबसे पहले मिलिए, ये हैं चिंटू खरगोश। फुर्र, इतना तेज कि बस। और अब मिलिए पिंकी गौरैया से। ची ची ची। सब कुछ बहुत अच्छा चल रहा था, पर फिर एक दिन पता है क्या हुआ? अपना नटखट चिंटू खेलते खेलते जंगल में बहुत बहुत दूर निकल गया और वो रास्ता भूल गया। बेचारा थक भी गया था और उसे जोरों की प्यास लग रही थी। चिंटू जमीन पर बैठा उदास सोच ही रहा था कि क्या करे कि तभी आसमान से उड़ती हुई आई पिंकी। उसने देखा कि चिंटू तो बहुत परेशान है। वो फुर्र से नीचे आई और अपनी मीठी आवाज में पूछा, चिंटू क्या हुआ, तुम इतने उदास क्यों हो? चिंटू ने अपनी सारी परेशानी पिंकी को बता दी और पिंकी ने सुना और एक पल भी नहीं सोचा। वो फुर्रार से उड़ी और जानते हो क्या किया? उसने झट से पास में ही एक सुंदर सा तालाब ढूंढ निकाला। फिर वो वापस आकर चिंटू को अपने साथ वहां ले गई। चिंटू ने खूब सारा जी भरकर पानी पिया। आह, तब जाकर उसे थोड़ा आराम मिला। अब चिंटू ठीक हो गया था। कुछ दिन तो बड़े मजे में बीते, लेकिन फिर अचानक से मौसम बिगड़ गया। अरे बाप रे! आसमान में काले काले बादल छा गए, जोर जोर से बिजली कड़कने लगी। और इसी भयानक तूफान में, ओहो, पता है क्या हुआ? पिंकी का प्यारा सा घोंसला टूटकर नीचे जमीन पर गिर गया और उसके छोटे छोटे बच्चे भी नीचे गिर गए थे। बेचारी पिंकी तो ये देखकर लेकिन तभी उस तेज बारिश में भागता हुआ चिंटू खरगोश था। उसने जैसे ही पिंकी को रोते हुए देखा, वो एक सेकंड भी नहीं रुका और फिर उसने पिंकी और उसके बच्चों के लिए एक नया मजबूत सा घर, एक नया घोंसला बना दिया। और सबसे अच्छी बात ये थी कि पिंकी के नन्हे नन्हे बच्चे अब बिल्कुल सुरक्षित थे। बस, फिर क्या था? उस दिन के बाद से तो चिंटू और पिंकी की दोस्ती और भी पक्की हो गई। कहते हैं ना,